टोयोटा XLI 1.3 बहुत ज़्यादा पूछने वाला क्वेश्चन ये है कि इस गाड़ी में कितने कैट होते हैं। तो आप लोगों की अवेयरनेस के लिए ये वीडियो है। फ्रंट पे एक कैटलिटिक कन्वर्टर लगा हुआ होता है, एक बैक पे लगा होता है। इस गाड़ी में 2 कैटलिटिक कन्वर्टर लगे हुए होते हैं। इस गाड़ी में जो लगा हुआ था, इसका ये फ्रंट वाला कैटलिटिक कन्वर्टर बिल्कुल 10/10 कंडीशन का साफ सुथरा कैट था। लेकिन बैक वाला जो कैटलिटिक कन्वर्टर है, इसके अंदर हनीकॉम सिरेमिक नहीं था, जिसकी वजह से गाड़ी का साउंड जो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब था। और सेकेंडली ये जो फिल्टर आप देख रहे हैं, ये जो रेजोनेटर आप देख रहे हैं, ये कैटलिटिक कन्वर्टर नहीं है, ये इसका रेजोनेटर है। इसकी अगर इनसाइड से मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं, बेहतर तरीके से दिखाने की कोशिश करता हूं, लेकिन ये अंदर से आपको नज़र आ रहा होगा, ये स्ट्रेट होता है, इसके साइडों पे छोटे छोटे सुराख होते हैं, ये इसका रेजोनेटर है। इस गाड़ी में जो हम अब कैटलिटिक कन्वर्टर इंस्टॉल करें हैं, स्टेनलेस स्टील का हाई ग्रेड कैटलिटिक कन्वर्टर है, जिसकी 6 मंथ की वारंटी है। तमाम गाड़ियों के कैटलिटिक कन्वर्टर और साइलेंसर मेरे पास अवेलेबल हैं। अगर आपको अपनी गाड़ी से रिलेटेड कोई साइलेंसर का या कैटलिटिक कन्वर्टर का काम हो, तो आप मेरे दिए गए नंबर पर रब्ता करें। मेरा नंबर प्रोफाइल में मौजूद